1.1 ट्रीटमेंट में आपका स्वागत है। मैं पीसी जोशी न्यूरोथेरेपिस्ट हल्द्वानी गुरुपड़ाव हरिकृपा आरोग्य केंद्र की तरफ से आपका इस चैनल में स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे खांसी में आप क्या करेंगे जो आप घर बैठ के कर सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, छोटा सा आपको एक ट्रीटमेंट बताऊंगा जिसको आप घर बैठे किसी को भी खांसी हो ठीक कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, रिलीफ दे सकते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको पाउडर लेना है। कान की साइड से इस साइड तक, इस साइड से इस साइड तक 10 बार रबिंग करनी है। यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक 10 बार, फिर यानी कि लेफ्ट साइड में, और यहाँ से लेकर यहाँ तक राइट साइड में 10 बार। 10 बार रबिंग इधर करी, 10 बार रबिंग इधर करी। 1 मिनट का गैप देना है, फिर से 10 बार इधर करना है और फिर से 10 बार इधर करना है। फिर से 1 मिनट का गैप देना है, फिर से 10 बार इधर करना है और 10 बार इधर करना है। यानी कि कुल मिला के आपको 3 टाइम ये चीज़ें करनी है। खांसी कैसे भी हो, गला खरोचने वाली हो, कर्कश हो, खुजली हो गले में, आपको इससे तुरंत ही फर्क पड़ जाएगा और गजब का रिलीफ मिलेगा। ऐसा न्यूरोथेरेपी में हमने देखा है। कई सालों की मेहनत के बाद, रिसर्च के बाद ये चीज़ें हमने देखी हैं कि व्यक्ति को तुरंत ही लाभ मिलता है। खांसी की किसी भी प्रकार की दिक्कत हो, उस व्यक्ति को निश्चित तौर पे इस न्यूरोथेरेपी के ट्रीटमेंट द्वारा लाभ मिलता है। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी होगी। इन्हीं शब्दों के साथ नमस्कार और धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।